विंटर्स में स्किन केयर काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है, क्योंकि हमारी स्किन ना काफ़ी ड्राई हो जाती है। हमें चाहिए होता है कुछ ऐसा माइल्ड सा जो कि स्किन के बैरियर को रिपेयर करे, क्योंकि इस समय ना स्किन आपकी काफ़ी ड्राई हो जाती है। मेरी स्किन है नॉर्मल स्किन, तो फ्रेंड नॉर्मल कॉम्बिनेशन नॉर्मल टू ड्राई स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। एंड इसका यूज़ बहुत अच्छा है फ्रेंड्स, के बेनिफिट्स बहुत अच्छे। आपकी स्किन के ना बैरियर को रिपेयर करता है, एकदम ग्लॉसी आपको फेस देने वाला है। एंड इसका फुल डिटेल वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा। कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं। आप कौन सी क्रीम यूज़ करते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइए, क्योंकि मैं जो क्रीम लगाती हूँ वो मैं आपको बता दूँ, लेकिन आप जो क्रीम लगाते हैं वो मुझे नहीं पता, मुझे वो भी पता होना चाहिए ना। ओके जी, बाय।